हरियाणा से हैं एंड यहाँ पे 2 साल हो गए एंड ये मेरा यहाँ पे तीसरा ओपन माइक है। सो पहला पोएम जो है वो श्रृंगार रस है थोड़ा सा। उसमें क्या है कि मुझे लगता है कि पुरुष जब प्रेम में होते हैं तो सबसे खूबसूरत और सबसे मासूम होते हैं, तो वो पुरुष के पर्सपेक्टिव से लिखा हुआ ये, इसका नाम संगमरमर है। तो उन्होंने कैसे, मतलब पुरुष कैसे बताता है, तुम्हारा ये संगमरमर सा बदन इन निगाहों में उसे कैद करने को जी चाहता है। सुर्ख लबों पे तबस्सुम का ठहरना, उन गुलाबी होठों को पढ़ने को जी चाहता है। जाम सी ये नशीली आंखें, उन आँखों के गहरे समंदर में डूब जाने को जी चाहता है। रूहानियत भरी पाकिज़ा सी तुम्हारी रूह, उस रूह के गहरे साए में उतर जाने को जी चाहता है। जी चाहता है कि तेरी घनी पलकों के छाँव में शामें गुजार दूँ। मुसलसल अब तो रोज़ तेरे दीदार में शब के बिताने को जी चाहता है। तू करीब आ तो सही, तुझे नज़र भर देख लो, अब तो तेरे ज़र्रे ज़र्रे से मोहब्बत करने को जी चाहता है। एक खूबसूरत सी चाहत बन के बसी हो उस दिल में, अब उस खूबसूरत चाहत को हकीकत बनाने को जी चाहता है। शुक्रिया। और जब भी हम मोहब्बत को सोचते हैं तो बारिश के मौसम को सोचते हैं, बट वो मेरे लिए पतझड़ का मौसम था। और होता है ना कि जब आप पहली बार किसी से मिलते हैं, आपको मोहब्बत होती है, आप नज़रें नहीं मिला पाते। मेरे साथ ऐसा नहीं होता। मैं बोलती बहुत हूँ, मैं एक्सट्रोवर्ट हूँ, आप फ्रिज पे भी बोल दो मैं 10 लाइन बोल दूँगी, लेकिन मैं बोल नहीं पाती हूँ, मैं चुप हो जाती हूँ। तो होता है ना, कई बातें नहीं बोल पाते तो वो लिख देते हैं। तो इसका नाम पतझड़ है। जो मोहब्बत आँखों से उतर के दिल में महफूज हो गया है, जिसका हर एक लम्स सीने में महसूस हो गया है, उसे पाने या खोने की चाहत क्या करे, जब वो मोहब्बत से इश्क बन गया है, इबादत बन गया है। जब उस पतझड़ के मौसम में तुमने अपने इश्क का चांद मेरे हाथों में रखा था, थोड़ा तुम झिझके थे, लेकिन फिर तुमने मेरा हाथ सलीके से और फिर कस के पकड़ा था। मेरे लबों से निकली हर बात तुम्हारे जहन में उतर रही थी। ये बात तुमने मुझसे कही नहीं, लेकिन तुम्हारी हाथों की पकड़ जो मेरे हर बात पे गहरी हो रही थी, तुम्हारे हाले दिल की गवाही दे रही थी। एक तो ये गहरी बोलती आंखें तुम्हारी, हर नज़र पे जाने कितनी बातें करती हैं। अब तुम्हें देखूं या सुनो तुम्हें, हर मर्तबा मेरी हसरतें और बढ़ जाती है। मेरी मोहब्बत की लहरें तुम्हारे ही आँखों के साहिल पे ठहर जाते हैं। तुम्हारे नाम से शुरू होते हैं और तुम्हारे नाम पे ये सांसें थम जाते हैं। उन गुलाबी होठों को चूम के ही गज़ल मेरी मोहब्बत लिखा करती है। तुम्हारी ही कुर्बत में शहर मेरी शक्कों में ढला करती है। ये कैसा इश्क है तुम्हारा जो इतना महसूस होता है, फ़िज़ाओं की तरह आता है, छूता है और दिल में उतर जाता है। मैं कहती नहीं, तुम मेरे शब्द सुन लेना, मैं दिखाती नहीं, तुम मेरी आंखें पढ़ लेना। तुम ताबीर नहीं, तुम हकीकत हो मेरी, तुम सिर्फ प्यार नहीं, मोहब्बत हो मेरी, इश्क हो मेरी। और मेरे लिए इश्क, प्यार और मोहब्बत के मायने बहुत अलग हैं, बहुत ही ज़्यादा अलग हैं। वो बताने जाऊँगी बहुत लंबा हो जाएगा। तो उस पर एक पोएम लिखी थी, वजूद। ये बहुत दिल से लिखा था, सोच के बस आया और लिख दिया। मैंने कभी नहीं कहा तुमसे कि मुझे तुमसे प्यार है, मैंने अक्सर ये कहा कि मुझे तुमसे मोहब्बत हो गई है, और अब शायद प्रेम हो गया है, इश्क हो गया है। ये मोहब्बत से प्रेम तक का सफ़र कैसे तय किया इस दिल में, शब्दों में बयां करना भी मुश्किल है। मैं नहीं जानती कि मोहब्बत और इश्क के तकाज़े क्या है, रवायतें क्या है। बस इतना मालूम है कि तुम्हारे सिवा हमने हर बात भुला रखी है। मन में तुम्हें इस कदर बसाया है कि दुनिया की हर शय में तुम्हारा वजूद सा लगता है। हमने समा जाने दिया है अपने अस्तित्व को तुम में, कि अब अलग हुए तो वजूद ही नहीं है। आखिरी जाते जाते एक छोटा सा है। ख्वाहिशें हैं, हसरतें हैं,
या कोई फरियाद है, दिल के कुछ नामुकम्मल से जज्बात है। आफताब की रेज़े लिए आँखों में सहर ले आना, कभी शाम ढले तो दहलीज पर तुम भीगी यादों की बरसात ले आना। ले आना उन सारे गीतों को जो अभी तक किसी ने सुनी नहीं, ले आना उस चांद को जो उस रात के बाद से दिखी नहीं, ले आना उस चादर की सिलवट को जिसमें खुशबू तुम्हारी गई नहीं, ले आना चाहत के कुर्बत को क्योंकि लर्जी से जहन से अभी बेबस हुई नहीं। मेरा ख्याल है तुम हकीकत हो जाना, जब कभी फुर्सत मिले तो